ओहो दोस्तों ये देखो, अरे वाह, ओ माय गॉड, ये देखो रोड दोस्तों, ये कितना ऊंचा है। चलिए दोस्तों इन गाड़ियों को लेते हैं और इस रोड पर चलाते हैं हम। ओ इस पे तो काव खड़ी है दोस्तों। ओहो ये क्या दोस्तों, कुछ दिखा आपको, डायनासोर। चलिए दोस्तों पहले हम इस डायनासोर को चलाते हैं। ये डायनासोर चलो तुम यहाँ आ जाओ। ये आगे तो यहाँ काव है दोस्तों, काव को पहले हम हटाते हैं। एक काव तुम यहाँ से हट जाओ। चलो दोस्तों ये काव नहीं हट रही दोस्तों, चलो हम इसे लेकर चलते हैं। ये ओहो आगे तो हॉर्स है दोस्तों। इस रोड पर एनिमल्स ने कब्जा कर रखा है। हम इन एनिमल्स को मार देंगे, हम इन एनिमल्स को मार देंगे। ये हटो तुम यहाँ से। ओ ये गए बॉक्स में, ये अब जाएगा हमारा डायनासोर। अरे वाह ये देखो, वाह। चलिए दोस्तों और देखते हैं हमारे पास क्या है। ओहो ये जंबो, अरे वाह दोस्तों। चलिए दोस्तों इसे हम जंबो को चलाते हैं। ए जंबो चलो तुम ऊपर आ जाओ, चलो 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 चलो। ये भी गया, अरे वाह ये देखो दोस्तों। चलिए दोस्तों और चलाते हैं। चलो दोस्तों अब हम इसे उठाते हैं। ओहो इसकी ट्रॉली में ये देखिए कितने सारे कंचे हैं, अरे वाह। चलिए दोस्तों अब हम इस ट्रैक्टर को उठाते हैं और इस रोड पर चलाते हैं। चलिए दोस्तों इसे हम अनलोड करते हैं इन सारी बोरियों को। चलिए दोस्तों इसे भी हम इस ट्रैक्टर को इसमें छोड़ देते हैं। तुम भी इसमें जाओ, अरे वाह। और देखते हैं क्या है। चलो चलो दोस्तों। ओहो दोस्तों ये देखो रेड कार के ऊपर हेलीकॉप्टर। चलिए दोस्तों हम इस हेलीकॉप्टर को उड़ाते हैं। अरे वाह दोस्तों ये देखो, ये भी इसमें चला गया हेलीकॉप्टर। चलो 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 दोस्तों और देखते हैं क्या है हमारे पास। ओ दोस्तों ये देखो ग्रीन कलर में ओपन कार यहाँ छुड़ी हुई है दोस्तों। चलिए दोस्तों इसे हम चलाते हैं पहले। चलो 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 चलो। अरे वाह दोस्तों ये भी देखो इसमें पहुंच गई, अरे वाह वाह। चलो दोस्तों और देखते हैं क्या है। ओहो ये देखो दोस्तों, ओहो दोस्तों ये देखो, अरे वाह बार्बी और इसके हाथ में ट्रॉली है, इसके अंदर बेबी। चलिए दोस्तों हम इस बार्बी को चलाएंगे। दोस्तों इस बार्बी को हम स्लो स्लो चलाएंगे, इसके पास बेबी है ना, बेबी को चोट लग जाएगी। चलो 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 बार्बी तुम यहाँ आ जाओ दोस्तों, इसे हम हाथ से डालेंगे इसमें। और देखते हैं दोस्तों क्या है हमारे पास। ओहो ये देखो येलो कलर में सुपर कार दोस्तों। चलिए दोस्तों इसे भी हम चलाते हैं इस रोड पर। ये भी इसमें आ गई, अरे वाह वाह वाह। चलो दोस्तों देखते हैं क्या है। ओहो दोस्तों ये देखो ट्रेन, अरे वाह छोटे भीम की। चलिए दोस्तों कितने सारे खिलौने हो गए हमारे पास, अरे वाह। ओ देखो बार्बी यहाँ कितने अच्छे से बैठी है, अरे वाह। चलो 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 और देखते हैं क्या है हमारे पास। ओहो ये देखो दोस्तों पेंगुइन, अरे वाह दोस्तों। चलिए दोस्तों इसे भी हम चलाते हैं इस पर। वाह इसे भी हम इसमें रख देते हैं, अरे वाह वाह वाह। और देखते हैं दोस्तों क्या है हमारे पास। ओ ये देखो येलो कलर में जेसीबी, अरे वाह दोस्तों। चलिए दोस्तों इसे भी ये भी इसमें आ गई दोस्तों, अरे वाह। चलिए दोस्तों और देखते हैं क्या है हमारे पास। ओहो ये देखो दोस्तों, नो ये तो ऑटो रिक्शा गिरा हुआ है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसकी मदद करते हैं, हम इसे खड़ा करते हैं। चलो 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 अब हम इस ऑटो रिक्शा को चलाएंगे। चलो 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 चलो। ओ वाह ये भी इसमें आ गया, अरे वाह वाह वाह। ये देखो वेरी नाइस। ये देखिए कितने सारे खिलौने हो गए मेरे पास, पूरा कार्टून भर गया दोस्तों। और देखते हैं क्या है मेरे पास। ओहो दोस्तों ये देखो इंजन पर्पल कलर में, पर्पल एंड येलो कलर में, वाह ये कितना प्यारा है दोस्तों। चलिए दोस्तों इसे भी हम चलाते हैं। ओ दोस्तों ये भी इसमें आ गया दोस्तों, अरे वाह इसमें तो बेबी छपी है दोस्तों। चलिए दोस्तों और देखते हैं क्या है हमारे पास। ओ ये देखो व्हाइट कलर में पुलिस कार, अरे वाह दोस्तों। चलिए दोस्तों इसे भी हम चलाते हैं। चलो चलो इसे भी हम चलाते हैं इस पे पुलिस कार को। ये दोस्तों इसमें आ गई दोस्तों। चलिए दोस्तों और देखते हैं क्या है हमारे पास। ओहो ये देखो
रेड कलर में ओपन कार। चलो दोस्तों इसे भी हम चलाते हैं। कितनी बढ़िया दोस्तों ये, वाह। ये भी इसमें आ गई दोस्तों। और देखते हैं क्या है हमारे पास। ओहो दोस्तों ये देखो, ओहो दोस्तों ये देखो, एरोप्लेन। अरे वाह दोस्तों, चलिए दोस्तों फोर्स है एरोप्लेन है दोस्तों। चलिए दोस्तों इसे भी हम उड़ाते हैं। अरे वाह दोस्तों ये देखो, ये भी यहाँ आ गया दोस्तों। अरे वाह, और देखते हैं क्या है हमारे पास। ओहो ये क्या डंपर, और डंपर में इतनी सारी गोलियां। अरे वाह, और ये देखो स्पाइडरमैन, और ये देखो ट्रांसफार्मर। चलो चलो चलो, ओहो ये तो जेसीबी का खुरपा यहाँ रह गया दोस्तों। चलिए दोस्तों इसमें डालते हैं और हम चलाते हैं। चलो चलो चलो।